तो हेलो गाइज, कैसे आप सभी। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में ना गाइज मैं आप सभी की स्टोरी से रिलेटेड सभी प्रकार की प्रॉब्लम को सोल्व करने वाला हूँ। जैसे कि आप किस प्रकार से स्टिकर टैब से वीडियो को अपनी स्टोरी के अंदर ऐड कर पाओगे विद साउंड, एंड उसके साथ मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस प्रकार से रोमांस स्टोरी को अपनी स्टोरी के अंदर ऐड कर पाओगे विद साउंड। जी हाँ गाइज, विद साउंड जो कि आप ऐड कर पाओगे। एंड उसके साथ मैं बताने वाला हूँ कि आप किस प्रकार से 60 सेकंड की जो रील होती है ना उसको अपनी स्टोरी पर ऐड कर पाओगे। और उसके साथ मैं आपको राउंड एंड स्टोरी भी जो कि अपनी स्टोरी पर लगाकर दिखाने वाला हूं। तो गाइस, जिसने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइस जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइस, बिना किसी देरी के वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार स्टिकर टैब से अपनी वीडियो को स्टोरी पर ऐड कर पाओगे। उसके लिए आपको सेटिंग पर जाना है, यहाँ से आपको इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है DV, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, इसको इनेबल कर देना है। जैसे आप इसे इनेबल करोगे ना तो उसके बाद आपको ऐप को फिर से क्लोज कर देना है। दोबारा से आपको ऐप को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद होम टैब पर लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आपको गो टू डेवलपर जाना है। यहाँ से आपको मीटा कॉन्फ़िगर सेटिंग पे यहाँ पर आपको जो की है सर्च करना है, वो उसका नाम है गैलरी वीडियो स्टिकर। गैलरी वीडियो स्टिकर सर्च करने के बाद गाइज आपके सामने ना कुछ इस प्रकार के जो कि ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज आपको ना दोनों ऑप्शन को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद गाइज आपको यहाँ पर 60 जो की है रेसो कुछ सेलेक्ट कर देना है। एंड फिर उसके बाद ओके करने के बाद ऐप को वापस से क्लोज कर देना है। तो गाइज अभी ना मैं आपको स्टिकर टैब की हेल्प से ना वीडियो को अपनी स्टोरी पर ऐड करके दिखाता हूँ। तो गाइज यहाँ पर गया मैं टैब पर, यहाँ से मैंने फोटो वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट किया। यहाँ से मैं नीचे जाता हूँ, एक अच्छी वीडियो को जो कि सिलेक्ट कर लेता हूँ जो मैंने अपनी स्टोरी के अंदर लगानी है। तो गाइज यहाँ से मैंने एक अच्छी स्टोरी को जो कि है सिलेक्ट कर लिया। यहाँ से मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। एंड आप देख सकते हो गाइज हमारी जो वीडियो थी ना वो स्टिकर टैब की हेल्प से अच्छी तरह से हमारी स्टोरी पर लग चुकी है। एंड यहाँ पर ना गाइज मैं आपको फॉन्ट वगैरह भी जो की है टाइप करके दिखाता हूँ। मतलब पूरी सक्सेसफुली जो कि ये ट्रिक हमारी वर्क कर चुकी है। आपको लगाकर दिखाता हूं। तो गाइस उसके लिए ना सिंपली इसे आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद ना गाइस आपको यहाँ पर टाइप करना है राउंडिंग। जैसे आप यहाँ पर राउंडिंग टाइप करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको इसको इनेबल कर देना है। एंड फिर आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद ना गाइस आपको सिंपली से इस ऐप को क्लोज कर देना है। स्टार्ट करने के बाद गाइस अभी मैं आपको एक अच्छी सी रील को अपनी स्टोरी पर लगाकर दिखा देता हूँ कि वो राउंड एंड लगती है फिर नहीं लगती है। तो गाइस यहाँ से मैंने अपनी जो की है रील को यहाँ पर स्टोरी पर शेयर किया। एंड जैसे मैं यहाँ पर शेयर करता हूँ तो उसके बाद देखना गाइस जो कि हमारी रील होती है ना वो एकदम अच्छी तरह से राउंड एंड जो की है लग चुकी है। मतलब यहाँ पर आपको टाइमर देखने को मिल जाता है। एंड उसके साथ गाइस आपको यहाँ पर नेम वगैरह जो की है सब कुछ अच्छी तरह से देखने को मिल जाता है। तो गाइज अभी ना मैं आपको 60 सेकंड की जो रील होती है ना उसको मैं अपनी स्टोरी पर लगाकर दिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले आपको होम टैब पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपको इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन पर जाना है। और यहाँ पर जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर टाइप करना है राउंडिंग। जैसे आप यहाँ पर राउंडिंग टाइप करोगे ना तो इस ऑप्शन को आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद गाइज आपको होम टैब पर फिर से लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पर आपको गो टू डेवलपर ऑप्शन पर जाना है। यहाँ से आपको मीटा कॉन्फ़िगर पर जाना है। और इसके बाद गाइज आपको यहाँ पर सर्च करना है, उसका नाम है स्टोरी ओरिजेंटल रील शेयर, स्टोरी ओरिजेंटल रील रीशेयर। जैसे आप यहाँ पर टाइप करोगे ना तो गाइज आपके सामने ना सबसे लास्ट में जो कि है ये ऑप्शन आ जाएंगे। तो इन दोनों ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। और यहाँ पर जो 15 लिखा हुआ है तो गाइज यहाँ पर आपको जो टाइप करना मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको टाइप करना है 60। जैसे अब यार 60 टाइप करोगे तो उसके बाद आपको ओके कर देना है। और सिंपली से ना गाइज फिर आपको ऐप को क्लोज कर देना है। दोबारा से ऐप को ओपन कर लेना। और उसके बाद गाइज मैं अभी आपको लगा कर दिखाता हूँ कि हमारी जो स्टोरी थी ना वो लगती है या फिर नहीं लगती है जो 60 सेकंड की रील में है। तो गाइज यहाँ से ना मैं एक अच्छी सी रील देख लेता हूँ जो 60 सेकंड या फिर 70 जो कि 15 सेकंड से भी ऊपर की हो। तो गाइज यहाँ पर जो कि एक मुझे अच्छी सी जो कि है रील ढूंढनी पड़ेगी। तो गाइज ये देखिए जो 20 सेकंड की जो यहाँ पर मुझे अच्छी सी रील मिल चुकी है। तो गाइज यहाँ से जो कि मैं सीधे ही अपनी स्टोरी पर इसे ऐड कर लेता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हो कि हमारी जो स्टोरी पर ना जो 20 सेकंड की जो रील थी ना वो अच्छी तरह से सक्सेसफुली से लग चुकी है। तो गाइस अभी ना मैं आपको लेयरिंग टूल के बारे में बताता हूँ। उसके लिए आपको होम टैब पर लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पर आपको गो टू डेवलपर ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर आपको मीटा कॉन्फ़िगर सेटिंग पे जाना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर टाइप करना है लेयरिंग। जैसे आप यहाँ पर लेयरिंग टाइप करोगे ना तो आपके सामने जो कि दो ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको सिंपली से नीचे वाले ऑप्शन को ऑन कर देना है। एंड उसके बाद ना सिंपली से आपको ऐप को क्लोज कर देना है। तो गाइस इस ऑप्शन को इनेबल करने से ना आपको एक फ़ायदा होगा कि आप ना किसी भी पोस्ट के जो अगर आप स्टोरी पर शेयर करते हो ना उस पोस्ट को तो उसके बैकग्राउंड को बिल्कुल चेंज कर पाओगे। जैसे आप देख सकते हो कि जो मैंने पोस्ट यहाँ पर डाली हुई है ना तो उसके जो बैकग्राउंड है ना उसको मैं कैसे करके चेंज कर सकता हूँ।
तो गाइस अभी ना मैं आपको रिमेंशन स्टोरी को भी अपनी स्टोरी पर ऐड करके दिखाता हूँ। तो गाइस उसके लिए सिंपली से आपको होम टैब पर लॉन्ग प्रेस करना है, यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन बताना है, यहाँ पर आपको मिटिकल व्यू सेटिंग बताना है और इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है स्टोरेज मेंशन शेयर स्टिकर। जैसे यहाँ पर गाइस यहाँ पर ये वाला शब्द जो कि टाइप करते हैं तो उसके बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा, तो इसको आपको सिंपली से इनेबल कर देना। जैसे आप इसे इनेबल करोगे ना तो उसके बाद ना आपको फिर से ऐप को रिस्टार्ट कर देना है। मैं आपको इस रिमेंशन स्टोरी को अपनी स्टोरी पर ऐड करके दिखाता हूँ। तो गाइस यहाँ पर मैंने ऐड टू योर स्टोरी पर क्लिक किया। जैसे यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो गाइस आप देख ही सकते हो यहाँ पर हमारी जो स्टोरी थी ना वो सक्सेसफुली से लग चुकी है। एंड अभी मैं आपको इसकी साउंड भी आपको सुनाकर दिखाता हूँ। तो गाइस देखिए हमारा जो साउंड थी ना वो भी एकदम अच्छी तरह से जो कि है चलने लग रही है। तो गाइस अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करके जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर लेकर आऊँ। एंड गाइस अगर आप ना होनिस्टा के न्यू लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड करना चाहते हैं ना तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा। तो गाइस वहां से आप जरूर से जाकर चेकआउट कर लेना।